अगर आप फोन स्क्रॉल करते करते बोर हो गए हो तो उठो और ये रेसिपी ट्राई करो। सुनो, पहले देख तो लो बनाना कैसे। सबसे पहले मार्केट से गर्मा गर्म समोसे लाने और एक बाउल में से अच्छे से मैश कर लेना। ये रगड़े चने की रेसिपी ऑलरेडी मेरे पेज पे शेयर है, अब इसे ऐड करना है। फिर समोसे का लेयर, फिर चने का लेयर। अब करेंगे समोसे के साथ मिली हरी चटनी और इमली की चटनी को ऐड। देन चॉप्ड अनियन, टमाटो, ग्रीन चिली एंड चाट मसाला ऐड कर बस इसी तरह से आपको सेम प्रोसेस को रिपीट करना है और मार्केट से भी अच्छी चाट घर पे बनकर तैयार हो जाएगी। डू ट्राई दिस रेसिपी ऑन दिस वन। गार्निश के लिए सेव, अनारदाना, धनिया पत्ता, मीठी दही एंड चटनी ऐड करेंगे। एंड एंजॉय। डू सेव दिस रेसिपी टू ट्राई लेटर।